हेलो गाइस, वेलकम टू माय चैनल। तो पड़े पड़े हम लोग बोर हो रहे थे दिल्ली में। तो बस क्या था, हमारा अचानक से प्लान बन गया दिल्ली से ऋषिकेश और हरिद्वार जाने का। बस हमने बैग उठाया और गाड़ी निकाली और हम निकल पड़े ऋषिकेश और हरिद्वार के लिए। रात भर चलने के बाद हम जा कर के सुबह हम पहुँचे हैं ऋषिकेश। ये आप देख रहे हो सुबह का व्यू है ऋषिकेश का। और ऋषिकेश में इतना ठंडा मौसम है, पहाड़ आप देख रहे हो कितना प्यारा लग रहा है देखने में पहाड़ को। और हम जा रहे थे ऋषिकेश के नीर वाटरफॉल में। तो ये नीर वाटरफॉल के बाहर का लोकेशन है। मैं आपको आगे भी दिखाऊंगी कि ये आगे कैसा है लोकेशन। आप लोग ऋषिकेश तो बहुत आए होंगे पर नीर वाटरफॉल नहीं गए होंगे। आज मैं आपको दिखाऊंगी नीर वाटरफॉल ऋषिकेश का। ये आपको छोटा सा व्यू है नीर वाटरफॉल का कि किस तरीके से पानी पहाड़ों के थ्रू नीचे आ रहा है। और ये पानी बहुत ठंडा था, वाकई में बहुत ठंडा था। ये यहाँ से ऊपर जाने का रास्ता है। यहाँ पे आने के लिए आपको टिकट लेनी पड़ती है। और ये गार्ड बैठे हुए हैं जो हमारी पर्ची चेक कर रहे हैं। पर्ची दिखाने के बाद हम ऊपर के लिए निकल पड़े हैं। ऊपर की चढ़ाई करते करते मेरी तो समझो पैरों में दर्द होने लग गया था, क्योंकि रास्ते ऐसे थे, इतने ऊबड़ खाबड़ पहाड़ था, मतलब कि एक बार पैर स्लिप हो जाता इंसान नीचे सीधा गिर जाता था। तो फिर भी क्या था कि जाना था ऊपर देखने के लिए, अंदर से इच्छा थी तो हम बस निकल पड़े पैदल पैदल। आप ये देख रहे हो यहाँ पे वो वेडिंग प्री वेडिंग शूट भी हो रहा है। आप देख रहे होंगे यहाँ पे साइड में लोग कितने सारे आए हुए हैं। ये लोग प्री वेडिंग कराने आए हुए हैं। बस इसके ऊपर थोड़ा सा जाना था। उसके बाद क्या था, ये मिल गया पानी। देख रहे हो कितना हरा हरा पानी, कितना साफ़ पानी है। और पानी वाकई बहुत ठंडा था। मेरे को तो देख के रहा नहीं जा रहा था, बट फिर भी मैंने सोचा चलो एक बार ये ब्रिज में चल के देखा जाए। फिर मैं ब्रिज के ऊपर चल के जाती हूँ। ये देख रहे हो ये ब्रिज बना हुआ है कि आप इससे पार करके उस साइड जा सकते हो। और नीचे प्री वेडिंग शूट हो रहा है। यहाँ पे देखो कितना प्यारा व्यू लग रहा है ना, सच में कितना वाकई बहुत प्यारा व्यू लग रहा है इसका। मेरे से रहा नहीं गया, फिर मैं चल पड़ी पानी के अंदर। और ये देख रहे हो आप कि मैं कितना एंजॉय कर रही हूँ इस पानी को। उसके बाद सब लोगों ने बोला कि चलो आगे जा कर के देखा जाए कि कितना गहरा पानी है। तो बस मैं वही चेक कर रही थी कि आगे कितना गहरा पानी है। पर मैं सच बताऊँ कि पानी गहरा तो नहीं था, मेरे तो कमर तक ही आ रहा था। और जो मेरे से लंबा होगा उसके तो घुटने तक ही आएगा। और पानी बहुत ठंडा था। फिर किसी ने हमें बोला कि यार यहाँ कुछ भी नहीं है, आप ऊपर जा कर के चेक करो, ऊपर बहुत अच्छा है, जिसे कहते हैं असली जन्नत। फिर क्या था, हम चढ़ाई करते करते ऊपर पहुँचे। चढ़ाई करना वाकई बहुत मुश्किल था, क्योंकि बहुत ऊपर जाना पड़ा। और ऊपर चलते चलते बहुत थक गई थी मैं तो, लेकिन क्या करें। और पत्थर भी ऐसे थे, चढ़ने में इतनी प्रॉब्लम नहीं हो रही थी, बस ये था कि पैरों में दर्द हो रहा था। ये आप देख लो साइड में कितना अच्छा व्यू आ रहा है, निकल रहा है, जंगल का व्यू है ये पूरा। और फिर चलते चलते हम यहाँ तक पहुँचे। इसके ऊपर भी था लेकिन हम इसके ऊपर गए नहीं। हमने सोचा यहीं रुक जाते हैं, पैरों में बहुत दर्द होगा वरना। बस ये क्या, इन्होंने यहाँ पे मैगी पॉइंट बना रखा है। यहाँ पे आप मैगी खाओ, पानी पियो, चिप्स खाओ, एंजॉय कर सकते हो, पानी का आनंद ले सकते हो। उसके बाद हम लोग बस नीचे उतरे। ये देखो ये जो दिख रहा है ना, बस हम यहीं पर रुक गए थे। वो देखो साइड में कितना अच्छा व्यू लग रहा है। फिर मैं क्या थी, मैं आगे गई। आगे जाते जाते चेक कर रही थी कि व्यू कैसा है। उसके बाद मैं थोड़ा सा और आगे गई पहाड़ों को देखने के लिए कि पानी कितना गहरा है कितना गहरा नहीं है। उसके बाद धीरे धीरे आगे जाते जाते मैंने ये साइड में अपना बैग रख दिया। बैग रखने के बाद मैंने जो पहाड़ों में से पानी आ रहा है उसके पास गई, थोड़ा सा चेक करने के लिए, व्यू बनाने देखने के लिए। उसके बाद बस फिर क्या था, मेरे से फिर नहीं रहा गया। मैंने साइड में सब कुछ रख के और सीधा मैं फिर पानी के ऊपर निकल पड़ी। और बस पानी में अपने पैरों को डाल के आनंद लेने लगी, इंजॉय करने लगी। उसके बाद आप देख सकते हो पीछे का व्यू कितना अच्छा लग रहा है, कितना प्यारा लग रहा है। पानी के बीचों बीच में खड़े होकर के पीछे से जो पानी गिर रहे हैं वो बहुत अच्छे लग रहे हैं देखने में। मुझे तो सच में बहुत मज़ा आ रहा था। मैं तो जब भी ऋषिकेश आऊँगी मैं यहीं आऊँगी, क्योंकि ये एक ऐसी लोकेशन है जहाँ पे आप आराम से अपनी गर्मियों में छुट्टी एंजॉय कर सकते हो। फिर क्या था, फिर हम लोग थक गए थे। तो फिर हम लोगों ने चलना स्टार्ट किया, क्योंकि हमें हरिद्वार भी जाना था। चढ़ाई करने में इतनी प्रॉब्लम नहीं हुई थी, क्योंकि उतरने में हो रही थी, क्योंकि हमारे पैर गीले थे। और गीले होने के साथ ये पहाड़ जो थे इस तरीके से बनाए हुए हैं कि अगर पैर स्लिप हो जाए तो ये इंसान सीधा नीचे गिर जाए। पत्थर भी ऐसे सर्वर फूटने का डर रहता है, इसलिए हम आराम आराम से आ रहे थे। और बस नीचे चढ़ाई करते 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 हम लोग नीचे जा तक पहुँच गए थे अपने रास्ते में। लंबा सफ़र था लेकिन सच बताऊँ बहुत इन्जॉय किया हमने। हरिद्वार का व्यू भी मैं आपको दिखाऊंगी। हरिद्वार का व्यू आपको नेक्स्ट वीडियो में मिलेगा पार्ट 2 में। उसके लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बने रहें उसके लिए बने रहें मेरे चैनल पर। और गाइज़, अगर आपने अभी भी मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब कर दीजिए। नेक्स्ट वीडियो हरिद्वार की मैं जल्दी पोस्ट करूँगी, तो उस ब्लॉग को भी आप देखना और मुझे बताना, कमेंट करना कि ब्लॉग आपको कैसा लगा। थैंक यू।